यह लड़की अपने दूध में नाली का पानी मिलाकर कहती है, लोगों को पसंद है ना मेरा दूध। अब उनको क्या पता दूध में नाले का पानी मिलाने से दूध स्वादिष्ट होता है। ये लड़की दूध को एक आदमी के घर देने जाती है तो आदमी भी कहता है कि तुम्हारे दूध के जैसा टेस्ट आज तक मुझे कहीं नहीं मिला। तो लड़की कहती है, साहब मेरी भैंस यहाँ के थोड़ी है, विदेश से मंगवाई है मैंने, इसलिए इतना अच्छा टेस्ट आता है, और अगर आप महीने के पैसे दे देते तो मेरा राशन भी आ जाता। तो आदमी उसे महीने के पूरे पैसे भी दे देता। थोड़ी देर बाद जब वह राशन लेने जाती है तो दुकानदार कहता है, मुझे पागल समझ रखा है, ये नोट तो नकली। फिर ये लड़की भागते हुए उसी आदमी के पास जाती है। अब आगे जो हुआ उसे देखकर तो होश उड़ जाएंगे। तो उससे पहले माँ से प्यार करने वाले लोग वीडियो लाइक करके चैनल सब्सक्राइब करना और कमेंट में आई लव मॉम जरूर लिख देना। इस आदमी को लड़की के बारे में सब कुछ पता था, इसलिए यह पुलिस भी बुला ली थी।